وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. محترم حضرات و خواتین، مسجد خلیل اللہ آٹی نگر بنگلور کے زیر اہتمام لاک ڈاؤن کے ایام میں گھر بیٹھے لائیو آپ لوگوں تک دروس پہنچانے کا جو سلسلہ چل رہا ہے، حالات کے اعتبار سے موضوع کا انتخاب ہوا ہے بیمار اور بیماریوں کے احکام و مسائل. اس سلسلے کی آج کی کڑی میں ہم لوگ معلوم کریں گے کہ بیماریوں کا مادی اور روحانی علاج کتاب و سنت کی روشنی میں کیا کیا ہے. حضرات، ہم نے اس سے پہلے معلوم کیا کہ علاج کے بنیادی طور پر تین طریقے ہیں. پہلی بات، حفظان صحت، صحت کی حفاظت، یعنی بیمار ہونے سے پہلے احتیاطی تدبیر، پریکاشن کرنا، احتیاط کرنا. اس سلسلے میں ہم نے گزشتہ دو دروس میں معلوم کیے اور کل بھی ہم نے یہ معلوم کیا، کیا یہ احتیاط کرنا یہ توکل اور تقدیر کے خلاف ہے، ایمان کی کمزوری کی علامت ہے یا نہیں، اور بیماری ایک دوسرے کو لگتی ہے یا نہیں، کل ہم نے معلوم کیا. دوسری بات، علاج کے سلسلے میں مرض اور اذیت کا تدارک، جو تکلیف جو بیماری ہے اس کو دور کیا جائے، اس کا تدارک کیا جائے، اس کو دور کیا جائے. اور تیسرا، مواد فاسدہ، یعنی گندا اور فاسد مواد کو جسم سے خارج کیا جائے، دور کیا جائے، ریموو کیا جائے، یعنی اس کو کاٹ کے ہو، کپنگ کر کے، پشنا کے ذریعے سے ہو. انہی تین باتوں کو بنیاد بنا کر بات آگے بڑھے گی انشاءاللہ. تو سب سے پہلی بات، علاج کے تعلق سے بھی یاد رکھیے کہ علاج بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، چاہے وہ حفظان صحت کی بات ہو، مرض اور تکلیف اور اذیت کا تدارک کی بات ہو، یا مواد فاسدہ کو نکالنے کی بات ہو. اس میں دو طرح کی باتیں ہوتی ہے، ایک مادی علاج، یعنی دنیاوی اعتبار سے جو علاج ہے، ظاہری علاج جس کو کہا جاتا ہے، یعنی ڈاکٹر کے پاس جانا، دوا علاج کرنا، یا آپریشن کرنا، انجیکشن لینا، یہ جو مادی علاج ہے، ظاہری مادی علاج، یعنی جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کوئی کسی مٹیریل کا استعمال کرنا، مٹیریل یعنی دوا یا سرجیکل انسٹرومنٹس یا میڈیسنس ہو، یا اس کے اور بھی ڈاکٹر کچھ پرسکرائب کریں، ڈاکٹر کچھ بتائیں، یہ بھی ایک علاج کا طریقہ ہے، اس کو مادی علاج کہا جاتا ہے. اور دوسرا علاج ہے روحانی علاج، روحانی اسپریچول، یعنی اس میں قرآن و حدیث کی روشنی میں بعض چیزوں میں شفا قرار دیا گیا، اور ہم اسی کو آج تفصیل کے ساتھ معلوم کریں گے کہ روحانی علاج کیا کیا ہے. حضرات، پہلی بات، مادی علاج کا تصور بھی شریعت میں ملتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، ہر بیماری کا علاج ہے، جس نے معلوم کیا وہ معلوم کیا، جو نہیں معلوم کر سکا وہ نہیں معلوم کر سکا. دیکھیں، آج سے پہلے ٹی بی ایک ایسی بیماری تھی، چند سال قبل اس کا علاج نہیں ہوتا تھا، لیکن آج ہو رہا ہے. تو ایسے ہی آج کوئی بیماری ہے، اس کی دوا تو ہے، انسان کو ڈھونڈنا ہے، تلاش کرنا ہے، جب انسان معلوم کر لے گا تب اس کا علاج ہوگا. مسند احمد کی روایت ہے کہ ایک بدو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر کہا کہ اللہ کے رسول، انتداوی، کیا ہم لوگ علاج کریں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں علاج کرو، علاج کرو. ولا تداو بحرام، علاج کرو پر حرام طریقے سے علاج مت کرو.
ये बहुत अहम बुनियाद है, हराम तरीके से इलाज। इंशाल्लाह इसका एक टॉपिक का एक पहलू आएगा कि हराम इलाज क्या क्या है, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अल्लाह ने हराम चीजों में शिफा नहीं रखी है। तो हराम के पीछे ना जाएं, हलाल तरीके से जो भी है, शिरकिया इलाज के पीछे ना जाएं, हलाल तरीके से जो भी इलाज हो इलाज किया करें। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डॉक्टरों के पास, तबीबों के पास जाने की तालीम भी दी है, जैसे कि हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु जब बीमार हो गए, हजरत इलाज के दो तरीके, तो मादी इलाज यानी डॉक्टर और तबीबों के पास जाने की तालीम भी नबी ने दी है। हज़रत साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह ताला अन्हु बीमार हुए, आपकी आदत के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेकर गए और आपने फरमाया कि देखो इनको दिल की बीमारी लायक हुई है, दिल की बीमारी लायक हुई है, इन्नका रजुलुन मफ़ऊत। लिहाजा कबीला सकीफ़ के तबीब हारिस बिन किल्दा के पास लेकर जाओ। हारिस बिन किल्दा बड़े तबीब थे, डॉक्टर थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उनके पास लेकर जाओ। नबी की ये तालीम याद रखिए, हमें चाहिए कि अच्छे से अच्छे डॉक्टर का इंतखाब करें, माहिर से माहिर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। नबी ने यही कहा, यही तालीम दी है, हर आयरे गैरे नतो खैरे के पास नहीं जाना चाहिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी देखिए, ऐसा नहीं कि आप खुद जो है इलाज किए, खुद आपने पचना लगाया, ऐसा नहीं किया, आपने कहा कि जो माहिर है उसके पास जाया करो। तो डॉक्टर के पास जाना, दवा इलाज करना, ये मादी इलाज है, ये भी कर सकते, ये भी शरीयत में साबित शुदा है। अलबत्ता मैं आपके सामने आज कुछ रूहानी इलाज के तरीके बताऊंगा कि वो चीज़ें जिनमें शिफा है, अल्लाह ने उनको बाइस शिफा करार दिया है, कुरान और हदीस की रोशनी में क्या कहा है वो मैं बताऊंगा कि वो चीज़ें, फिर इंशाल्लाह कुरानी आयतें, दुआ और दुआओं का एहतमाम, ये भी एक रूहानी इलाज का तरीका है। क्या क्या दुआ, रुकिया शरईया, दुआ क्या पढ़ना, कौन सी आयतें हैं, क्या क्या दुआओं का एहतमाम करना, कब कब, उनके फ़ायदे क्या, वो इंशाल्लाह कल आएगा। आज मैं आपको बताऊँगा कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिनमें अल्लाह ताला ने शिफा रखी है, शिफा रखी है, उनको बाइस से शिफा करार दिया, अल्लाह ने शिफा का जरिया करार दिया, शिफा देने वाला अल्लाह है, इनको जरिया बनाया है। उनमें से पहली चीज पानी, पानी को अल्लाह ताला ने बाइस से शिफा करार दिया, पानी में शिफा है, पानी में इलाज है। आम पानी जो खालिस पानी है, खालिस पानी जो नीचे जमीन से पत्थरों से निकलने वाला खालिस पानी, जिस पानी में आर्सेनिक ना हो, जिस पानी में कोई दूसरे केमिकल ना हो, खालिस पानी, ये बाइस शिफा है, बाइस शिफा है। दलील ले लीजिए, अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया वजअलना मिनल माई कुल्ल शयइन हय, हमने पानी से हर जिंदा चीज को बनाया है, पानी से हर जिंदा चीज को बनाया है, तो पानी में जिंदगी है और पानी से इलाज हो सकता है। नबी की हदीस भी ले लें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बीमार होते थे, आप जब मर्जुल मौत में मुब्तला हुए, बुखार से तप रहे थे, आपको पानी से नहलाया गया, पानी से नहलाया गया, और नबी ने फरमाया कि देखो ये बुखार, ये आग की भाप या जहन्नम की भाप और तप तपिश में से है, उसको कम करने के लिए पानी डालो, पानी का इस्तेमाल करो। तो पानी बुखार का बेहतरीन इलाज, हरारत बुखार का बेहतरीन इलाज है, पानी डाला जाए, पानी नहलाया जाए। आज भी देखो पानी का लेप दिया जाता है, पानी पानी उसको नहलाया जाता है। अगर ठंड बुखार नहीं है तो हरारत के बुखार हैं, गर्मी की वजह से हैं, तो इसमें पानी बेहतरीन इलाज है। पानी आज देखिए, पानी कसरत से पीने से भी इलाज हो रहा है, कितने डाइटेशन के लिए, देखिए डाइट के लिए बेहतरीन इलाज है। आज तो साइंस और टेक्नोलॉजी में ये बात आ गई है कि पानी से इलाज, इतना पानी पियो, सिर्फ पानी पियो, पानी पीते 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 के पानी के जरिए से जिस्म के अंदर के जो फासिद मवाद है वो निकल जाए,
निकल जाए, कसरत से पानी पियो। पानी पीने का बड़ा फायदा है, बड़ा फायदा है, क्योंकि अल्लाह ने पानी में जिंदगी रखी है। वजअलना मिनल माई कुल्ल शयइन हय। और पानी अगर बारिश का हो तो बारिश का पानी मुबारक पानी है। कुरान से मैं दलील दूंगा, बारिश का पानी मुबारक पानी है। सूरह कौफ में हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, अल्लाह ताला ने सूरह कौफ में फरमाया, वनज़लना मिनस्समाई माअन मुबारका, हमने आसमान से मुबारक पानी नाजिल किया। आसमान, आसमान बारिश का पानी डायरेक्ट ले लो, मुबारक पानी है, मुबारक पानी है। इल्ला है कि उसमें कुछ मिलना नहीं, केमिकल वगैरह मिलना नहीं, तो ये मुबारक पानी है। बाई से शिफा भी है, और इसके जरिए से जादू जिन्नात का इलाज होता है, और शहर को शैतान के जो कछोके हैं इनको दूर करने का बेहतरीन तरीका है, बारिश का पानी इस्तेमाल करो। मैं नहीं कह रहा हूं, अल्लाह ने कुरान में खुद फरमाया, सूरह अनआम की आयत नंबर 11 में अल्लाह ने फरमाया, وَنُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, अल्लाह ताला आसमान से तुम्हारे लिए बारिश नाजिल फरमाता है। बारिश का पानी क्यों? لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ, ताकि अल्लाह ताला तुमको इसके जरिए से पाक साफ कर दे। وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ, और बारिश के पानी से शैतान के चुबोना, कचोका लगाना, सहर, जादू, जिन्नात के असरात को दूर कर दे। अल्लाह अकबर। तो बारिश का पानी का फायदा है, सहर का इलाज, जादू का इलाज, जिन्नात के असरात के इलाज, आसिब जदगी का इलाज बारिश के पानी से होता है। तो पानी ये बाई से इलाज है, अल्लाह ने पानी में शिफा रखा है। कसरत से पानी पियो, पानी पियो, और बुखार हो पानी नहलाया जाए उसको। और भी देखो, नबी ने फरमाया, अगर किसी बच्चे को या किसी को नजर लगे तो जिसके बारे में पता चले कि फुला की नजर लगी है, उनसे रिक्वेस्ट करना है, इस्तग़सलु मिन्हु, उससे गुसल की दरख्वास्त करना है, गुसल करके पानी दो। उसके वजू गुसल किया हुआ पानी से जिसको नजर लगी है गुसल दिया जाए, फौरन बेहतरीन इलाज है उसका, बेहतरीन इलाज है। नजर जिसकी लगी है, नजर लगी है, तो वो उसके गुसल किया हुआ पानी से उसको नहलाया जाए, बेहतरीन इलाज है, बेहतरीन इलाज है। इसलिए देखिए, पानी से इसका इलाज होता है, तो पानी को अल्लाह ने इलाज का जरिया बनाया है, ये पहली चीज। दूसरी चीज जिसमें अल्लाह ताला ने शिफा रखी है वो है शहद। शहद में अल्लाह ने शिफा रखी है। कुरान में सूरतुन्नहल में अल्लाह ताला ने फरमाया, और हमने अभी मालूम किया कि सूरतुन्नहल का दूसरा नाम है सूरतुन्नियम, नियमतों वाली सूरत है ये, बहुत सारी नियमतों का तस्किरा है। एक बेहतरीन नियमत, नियमत शिफा, और वो है शहद। अल्लाह ने फरमाया, यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानु, अल्लाह ताला ये शहद की मक्खियों को ऐसा बनाया कि उनके पेटों से ऐसे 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 पीने के चीजें निकलती है, यानी शहद, मुख्तलिफुन अलवानु, उसके रंग अलग अलग हैं, फूल के हिसाब से रंग अलग अलग होता है। फीही शिफाउन लिन्नास, इस शहद में लोगों के लिए शिफा है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, शिफा तीन चीजों में लाजिमी माने में है, यकीनन तीन चीजों में शिफा है। सही बुखारी की हदीस है, और उसमें है शुरबत व असल, शहद पीने में शिफा है, शहद पीने में शिफा है, और इसी तरह से पचना लगाने में, कपिंग करने में शिफा है, और दागने में शिफा है। नबी ने फरमाया, लेकिन दागने को मैं पसंद नहीं करता हूं, लेकिन उसमें शिफा है। एक सहाबी ने आकर अल्लाह के रसूल से कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरे भाई को लूज मोशन हो गया, पेट में बीमारी है, तकलीफ हो रही है, कहा कि शायद पिलाओ। पिलाया और बढ़ गया। फिर आया कि अल्लाह के रसूल, बीमारी और बढ़ गई है, लूज मोशन ज्यादा हो गया, पेट का दर्द बढ़ गया, फिर पिलाओ। फिर तीसरे दिन आया, कहा कि अल्लाह के रसूल, और बढ़ गई बीमारी। दूसरे दिन भी नबी ने फरमाया, शायद पिलाओ। तीसरे दिन उसके बाद क्या हो गया, आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल में आ गया। नबी ने फरमाया कि देखो, अल्लाह ने सच कहा और तुम्हारे भाई का पेट झूठा है, तुम्हारे भाई का पेट झूठा है, अल्लाह का कलाम सच्चा है, शिफा है, पिलाओ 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 पिलाओ। मतलब क्या है, जब पहली बार पिलाया गया वो शहद काम करते करते उसके पेट के अंदर गलाजतों को निकाल रहा था, इसलिए लूज मोशन ज्यादा हो गया, इसलिए तकलीफ ज्यादा हो गई,
एक दिन दूसरे दिन ज्यादा होने के बाद पूरा क्लियर हुआ, पूरा का पूरा फिल्टर हुआ, फिर बीमारी सही हो गई। शिफा अल्लाह ताला ने शहद में रखी है, लेकिन शहद का मिकदार कितना, कैसे, किस तरीके से इस्तेमाल, कब करना, ये तबीबों से डॉक्टरों से मालूम करना चाहिए, उसका बड़ा फायदा है। अहले इल्म ने, तबीबों ने ये लिखा है कि देखो शहद को अगर नहर पेट नीम गर्म पानी में शहद पिया जाए बड़ा फायदेमंद है, खून साफ होता है, कोलेस्ट्रॉल को दूर किया जाता है और बहुत सारे जरासीम को दूर किया जाता है। अभी देखो कोरोना वायरस में बार बार कहा जा रहा है कि बार बार पानी पिए, गर्म पानी पिए, और नबी ने बहुत पहले ही बताया है और ये तालीमात है कि शहद पिए और शहद गर्म पानी में मिलाकर पिया करें, खाली पेट पिए, बड़ा फायदा इसका है। बहरहाल ये अलग तरीका, नुस्खा में बताना बता सकता भी नहीं हूँ क्योंकि मैं तबीब और डॉक्टर और हकीम नहीं हूँ, और दूसरी बात यह है कि इस सिलसिले में काफी लंबा वक्त भी चाहिए। बहरहाल शहद का इस्तेमाल बाई से शिफा है। तीसरी चीज जिसमें अल्लाह ताला ने शिफा रखी है वो है काला दाना, ब्लैक सीड्स, यानी अलहब्बतु सौदा, कलौंजी, कलौंजी काला दाना, कलौंजी में, ब्लैक सीड्स में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। हदीस समात फरमाए, सही रिवायत है अबू दाऊद वगैरह की, नबी ने फरमाया कि देखो अलहब्बतु सौदा शिफा लिकुल्लि दा इल्ला साम, काला दाना कलौंजी हर बीमारी के लिए शिफा है सिवाय मौत के। अगर अल्लाह ने उसकी नसीब में मौत लिख दी है तो अल्लाह की मर्जी है, और ये जितने इलाजात है देखिए ये असबाब है, मर्जी मौला अजहम अवला, अल्लाह की जो मर्जी वही होगी, लेकिन हमें असबाब इख्तियार करना, इलाज करना, इन चीजों का इस्तेमाल करना, उसके बावजूद भी अगर हुआ नहीं इलाज, समझना कि अल्लाह की मर्जी थी, ये तकदीर का फैसला था। तो काला दाना कलौंजी में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। खालिद बिन साद ताबीई है, वो फरमाते हैं सफर में थे, एक साथी बीमार हुए और कलौंजी के दो तीन दाना निचोड़ के उसका रस उनके आंख में टिपका दिए, वो शिफायाब हो गया और अच्छा हो गया। बहरहाल कलौंजी का तेल निकाल के इस्तेमाल करें, चाहे आप मले जिस्म पे या पिए या लगाए, तो बड़ा फायदा इसके अंदर है। जिन चीजों में शिफा है उनमें से चौथी चीज है हिजामा करना, पचना लगाना, कपिंग करना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी की हदीस अभी आपने समाप्त फरमाया, फरमाया कि इन शिफा फी सलास, तीन चीज़ों में शिफा लाजिमी माने में है, शुरबत असल शहद पीने में, व शुरतु महजम और पचना लगाने में, कपिंग करने में, व कैयतु नार और आग से दागने में, व अनहा उम्मती अनिल कै और मैं अपनी उम्मत को दागने से मना करता हूँ। पचना लगाने में शिफा है, कपिंग करना, और ये इतना बेहतरीन इलाज है, इतना मुजर्रब इलाज है और इतना पसंदीदा इलाज है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे मेराज में जब गए, मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फरिश्तों के पास से गुजर रहे थे, हर फरिश्ते ने नबी को ये वसीयत की, आई नबी आप अपनी उम्मती से कहो कि वो पचना लगाएं, कपिंग करें। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है कि फरिश्तों ने नबी को वसीयत की, हर फरिश्ते ने यही कहा कि आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी उम्मती से कहो कि वो पचना लगाएं, कपिंग करें, इसका बेहतरीन फायदा है। आज हमने इसको फरामोश कर दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पचना लगाएं और लगाने की तालीम दिए हैं। आप ऊंट से गिर गए थे, चोट आई थी, तो आपने पचना लगाया और उसके आपने तालीम दी, एक लंबा फील्ड है और एक बेहतरीन इलाज है। कपिंग के सिलसिले में हमें सोचना चाहिए, लेकिन नबी ने भी फरमाया कस्बुल हज्जा में खबीस, पचना लगाने की कमाई खबीस कमाई है, पचना लगाकर कमाना खबीस कमाई है। इसकी कमाई को नबी ने पसंद नहीं किया, इसी को जरिया माश बनाना ये पसंदीदा नहीं है। इसीलिए बहुत सारे ताबीन सलफ के बारे में आता है कि जब वो लोग पचना लगाकर कुछ हासिल करते, उस पैसे को खुद ना खाते, घर वालों को नहीं खिलाते, अपने जानवरों को खिला देते, जानवरों को खिला देते, ये रिवायतें मिलती है। बहरहाल जिसका यही पेशा है उसमें से खा तो सकते, हराम तो नहीं है, अलबत्ता नापसंदीदा और मकरूह जरूर है। जिन चीजों में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है उनमें से एक है जमजम का पानी, बाई से शिफा है। नबी ने फरमाया कि ये जमजम का पानी तो आम तो अमिन
और शिफा व सुकमिन, पीने का पानी भी है, खाने का खाना भी है, गजा भी है और शिफा भी है, बीमारियों के लिए शिफा भी है और शिफा व सुकमिन। और इसके हैरत अंगेज करिश्मे हम देखते हैं और ऐसे इतने वाकयात इसके हैं, कितने लोग मोहलिक मर्ज में मुबतला हो गए, जमजम पी पी कर शिफा याब हो गए अल्लाह की मर्जी से, जमजम पी पी कर शिफा याब हो गए। आपको हजारों मिसालें इसके मिल जाएंगी और कैसे कैसे वाकयात, हैरत अंगेज वाकयात कदीम और जदीद आपको मिल जाएंगे और वक्त नाकाफी है, उन वाकयात को मैं पेश नहीं कर सकता। बहरहाल मुशाहदात तजुर्बात वाकयात बहुत सारे हैं कि जमजम पीने से बड़ा फायदा होता है, कसरत से जमजम पिया करें। जिन चीजों में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है उनमें से एक है सदका व खैरात करना। सदका तो खैरात करने से भी अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। कबल इसके मैं सदका व खैरात के बारे में बताऊं, एक और चीज जिसमें अल्लाह ने शिफा रखी है वो है अजवा खजूर। अजवा खजूर में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की हदीस है, मन तसब्बह बिसबअ थमरात अजवा, जो आदमी सुबह सवेरे नहार पेट सात अजवा खजूर खाएगा, लम यदुर्रुहु दालिकल यौम सुम्मुन वला सहर, उस दिन ना उसको जहर ना सहर, ना जहर ना सहर, यानी ना जादू और जहर उसको नुकसान पहुंचाएगा। जो नहार पेट सुबह सवेरे सात मदीने का अजवा खजूर खाएगा। और एक रिवायत है, अल्लाह अकबर, तिर्मिजी की रिवायत है, हदीस नंबर भी बता देता हूं, 2066 शिफा अल्लाह ताला ने रखी है, अजवा खजूर खाए। एक बात याद रखी, इससे पहले किसी साहब ने चैलेंज किया था कि तुम्हारे नबी ने कहा, किसी गैर मुस्लिम ने, कि इसमें शिफा है, इसमें जहर का इलाज है और जहर का असर नहीं होगा, ये सात अजवा खजूर है खाओ और जहर का बाटल है पी लो। ये बेवकूफ़ी है, हिमाकत है। ये इस्लाम ये कहता है कि एहतियात करो, आपको पता है कि जहर में नुकसान है, जानबूझ के पीना नहीं, लेकिन हाँ हमारा काम है एहतियात और इलाज करना है। खजूर खाना अल्लाह ताला की मर्जी होगी, अल्लाह ताला बचा लेगा, और अल्लाह की मर्जी ना हो तो अल्लाह नहीं बचाएगा। तो ऐसा नहीं है कि खजूर खा लिए तो अब कुछ नहीं होगा, वही बात हुई कोई दुआ पढ़ लिए, बिस्मिल्लाह, अब कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, जहां जाओ कुछ भी करो, ये गलत बात है, ये गलत बात है मेरे भाइयों। बहरहाल अजवा खजूर में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है, अजवा खजूर इस्तेमाल करें, और ये अजवा जन्नती खजूर है, नबी ने फरमाया अल अजवा मिनल जन्ना। इलाज का एक तरीका ये भी याद रखिए कि हमें चाहिए सदका तो खैरात करें, सदका तो खैरात में अल्लाह ने शिफा रखी है। नबी ने हदीस में फरमाया, दाउ मर्दाकुम बिसदका, दाउ मर्दाकुम बिसदका, अपने मरीजों का इलाज सदके से किया करो, अपने मरीजों का इलाज सदके से किया करो। हमें चाहिए कि सदका तो खैरात के जरिए से इलाज करें। सदका तो खैरात से अल्लाह का गैज़ो गज़ब कम होता है, बरकतें नाजिल होती है, बलाएं टलती है, मुसीबतें टलती है, बीमारियां टलती है, बीमारियों से शिफा मिलती है। सदका तो खैरात के बड़े फ़ायदे हैं, और आज के हालात में कोरोना वायरस के कहर के अय्याम में लोग परेशान हाल हैं, लोग खाने खाने को तरस रहे हैं, दाने दाने को तड़प तड़प रहे हैं। हमें और आपको चाहिए, जिनको अल्लाह ने मौका दिया, लोगों के खाने का इंतज़ाम करें, राशन दवा का इंतज़ाम करें, जो लोग परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों में काम आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, मुझे ये बात ज़्यादा पसंदीदा है कि मैं किसी मुसलमान का काम आ जाऊं, उसके काम में जाऊं, इससे कि मैं मस्जिद नबवी में एक महीना इतिकाफ़ करूँ। मस्जिद नबवी में एक महीना इतिकाफ़ के मुकाबले में एक मुसलमान के काम आना, ये मेरे लिए ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। और हमने ये भी मालूम किया कि किसी गरीब मिस्कीन यतीम के काम आना, उनके लिए मेहनत करना, रिकमेंड करना, ये रात भर तहज्जुद गुजारी, दिन भर रोज़ा और जिहाद करने के बराबर का सवाब है। सदका तो खैरात के बड़े फवाइद हैं। देखिए, बीमारी का इलाज भी होता है। अब्दुल्ला बिन मुबारक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, उनके पास एक आदमी ने आकर शिकायत की कि आई अब्दुल्ला बिन मुबारक,
मेरे घुटने में एक जख्म है, 7 साल से उसका इलाज कर रहा हूं, वो जख्म नहीं सूख रहा है, पानी रिसता है, खून रिसता है उसमें से, और बड़ी तकलीफ होती है। 7 साल से ये बीमारी है, 7 साल से झेल रहा हूं, इलाज कर रहा हूं, इलाज नहीं हुआ। अब्दुल्ला बिन मुबारक ने फरमाया, तुमने बहुत कुछ किया है, एक काम ये भी करो, सदका करो। और क्या सदका करो? नबी ने फरमाया बेहतरीन सदका पानी पिलाना है। अफजल सदका सकयुल मा, नबी की हदीस है, बेहतरीन सदका पानी पिलाना। अल्लाह अकबर, प्यासे को पूछो कि पानी की कदर क्या है, पानी पिलाना बेहतरीन सदका है। कहा कि तुम ऐसा करो, जिस इलाके में पानी की किल्लत है उस इलाके में कुआं खोद दो, उसका सदका करो। तो वो आदमी तलाश करके जहां पानी की किल्लत थी, लोगों को जरूरत थी, वहां पर कुआं खोद दिए, वहां कुएं से पानी जारी हो गया, यहां इसके घुटने से पानी बंद हो गया। घुटने में जो जख्म था, उस जख्म से जो पानी रिस रहा था, 7 साल से इलाज नहीं हुआ, यहां क्या सदका किया, कुएं से पानी जारी हुआ, लोग उससे फायदा उठाना शुरू किए, तो इसके घुटने का इलाज हो गया। हजरत, ऐसे बेशुमार बेशुमार वाकयात हैं। सदका तो खैरात के जरिए से इलाज होता है, बेशुमार हैं। कुवैत के एक साहेब है, उनका नाम है अब्दुल्ला मरजूकी, बहुत बड़े मालदार और ताजिर, और वो पेशे से डॉक्टर भी थे, बहुत बड़े मालदार। पता चला आखिरी उम्र में कि उनको कैंसर की बीमारी है और लाइलाज है, उन्होंने ये सोचा कि चलो जिंदगी रहे ना रहे, सारी दौलत उन्होंने अल्लाह के रास्ते में लुटा दिया, सारी दौलत जितना सब सदका तो खैरात कर दिए, और अल्लाह के रास्ते में निकल गए, और वो हज उमरे के लिए निकल गए, और जमजम पीते रहे, अजवा खाते रहे। आखिरकार आके वो टेस्ट किए तो एकदम टेस्ट नॉर्मल निकला, सारा इलाज हो गया, बीमारी से अल्लाह ने शिफा दी दी है। अल्लाह की मर्जी, अल्लाह जब चाहे जिसको चाहे शिफा देगा, हमारा काम है असबाब इख्तियार करना। फैदा मरीज तू फहुआ यशफीन, फैदा मरीज तू फहुआ यशफीन, जब मैं बीमार होता हूँ शिफा अल्लाह ही देता है, असबाब इख्तियार करना हमारा काम है और अल्लाह के हवाले कर देना, यही हमारा काम है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने फरमाया कि देखो, कभी इलाज और दवा के बगैर भी, दवा और इलाज के बगैर भी शिफा मिल जाती है, वो कब? अल्लाह की मर्जी हो तब, यानी ईमान और तवक्कुल हो और दुआ अल्लाह के पास कबूल हो जाए, और रुकिया शरईया से भी होता है। कल के दर्स में हम ये मालूम करेंगे कि रूहानी इलाज के तरीक़ों में से एक तरीक़ा ये भी है कि दुआ पढ़ के, आयतें पढ़ के दम करना, रुकिया करना, और इसमें जो इलाज है इसका क्या क्या तरीका है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या किया है, दम और रुकिया झाड़ फूक के क्या क्या तरीके, आयतें दुआएं क्या हैं, और कौन से दुआ सुबह शाम पढ़ने से क्या फ़ायदे हैं, इन चीज़ों को इंशाल्लाह हम कल मालूम करेंगे। इलाज में एक आखिरी बात यह है कि हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि नबी ने फरमाया, सही हदीस है, रात में एक वक्त, एक घड़ी होती है जिस वक्त में वबाएं फैलती है, नबी की हदीस है, रात में एक घड़ी, एक वक्त होता है जिस वक्त में वबाएं फैलती है, लिहाजा तुम अपने घरों के दरवाजों को बंद करते वक्त बिस्मिल्लाह बोल के बंद करो, और अपने खाने पीने के सामान को, बर्तनों को ढांप के रखो, और ढांकते वक्त बिस्मिल्लाह बोल के ढांपो, अगर कुछ ना मिले ढांकने के लिए एक लकड़ी, एक काड़ी ही बिस्मिल्लाह बोल के आड़े रख दो, अल्लाह अकबर, तो क्या होगा, वो जो वबा, वो बीमारी फैलती है वहां पर नहीं आएगी। आज हम एहतियात नहीं करते हैं, वबाओं में मुब्तला हो जाते हैं, जहां पर इलाज करना चाहिए शरीयत ने ये कहा है, ताली और थाली और लाइटिंग और चरागा से नहीं, बल्कि इन चीज़ों का एहतमाम हमें करना चाहिए। दुआ करते रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कहने सर सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन सारे मुसलमानों को वबाओं से, अमराज से महफूज रख, सारे मुसलमानों की जान माल, इज्जत और आबरू की, दीनों ईमान और हलायाल की हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला हमसे, सारी दुनिया से इस वबा को दूर फरमा दे, मस्जिदों को आबाद कर दें। आमीन व आखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानकल्लाहु वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक, व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।